आज ही डाउटनेट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ। एक क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं कि हम लोग एक डिटेक्टर क्या किया कि इज रिलीज्ड फ्रॉम रेस्ट ओवर अ हाई टच ए सोर्स ऑफ साउंड ऑफ फ्रीक्वेंसी f0 इज इक्वल टू 10⁻³ हर्ट्ज। ओके, तो हम लोग क्या किया, हम लोग नीचे से ग्राउंड से क्या है, एक ग्राउंड में एक सोर्स ऑफ साउंड है जो प्रोड्यूस करते हैं फ्रीक्वेंसी 10⁻³ हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस करते हैं। ओके, हम लोग क्या किया कि ये एक हाइट h का ऊपर से एक हाइट h ऊपर से क्या किया, हम लोग एक डिटेक्टर को रिलीज किया और हम लोग जो अपैरेंट फ्रीक्वेंसी जो सुनते हैं वो उसका इक्वेशन, उसका ग्राफ हम लोग को दिया है। इनिशियली हम लोग 1000 हर्ट्ज सुनाई दे रहा था, फिर जब जैसे ये डिटेक्टर नीचे गिरने लगा तब हम लोग को दिखा कि ये जो फ्रीक्वेंसी क्या है बढ़ते गया, ये जो फ्रीक्वेंसी अपैरेंट फ्रीक्वेंसी हर्ट क्या हो गया, बढ़ते गया। एंड तो हम लोग को पूछ रहे कि ये ग्राफ के हिसाब से हम लोग को पूछ रहे कि स्पीड ऑफ द साउंड इन एयर क्या होगा, स्पीड ऑफ द साउंड इन एयर क्या होगा। दिस इज द क्वेश्चन। जी हम लोग को बोला गया है कि 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेने के लिए। Okay, we know that apparent frequency heard by the observer by Doppler effect, इस केस में apparent frequency heard is equal to f is equal to initial frequency that is original frequency into v प्लस इधर क्या है, डिटेक्टर क्या है, पास आ रहे सोर्स का विथ वेलोसिटी क्या होगा v o डिवाइडेड बाय सोर्स क्या है, स्टेशनरी है, देयरफॉर मैं इधर लिखता हूँ नीचे वेलोसिटी ऑफ साउंड इटसेल्फ। ओके, इधर हम लोग को पता है कि वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जर्वर क्या है, वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जर्वर एट एनी टाइम t इज इक्वल टू u प्लस ए टी, है ना। वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जर्वर एट एनी टाइम t इज इक्वल टू u प्लस ए टी, क्योंकि ये g एक्सेलरेशन पे नीचे गिर रहे, देयरफॉर a इज इक्वल टू g, देयरफॉर एंड रेस्ट से हम लोग ड्रॉप कर दिया था, देयरफॉर वेलोसिटी एट एनी टाइम t इज इक्वल टू g इंटू t। On putting that there, therefore frequency heard is the apparent frequency, it is equal to initial frequency into v plus gt divided by the velocity of the sound। ओके, तो हम लोग अभी क्या करेंगे, वी वांट वेलोसिटी ऑफ द साउंड का वैल्यू। हम लोग क्या करते हैं, डी एफ डिवाइडेड बाई डी टी करते हैं, दैट इज एफ को हम लोग विथ रेस्पेक्ट टू टी हम लोग डिफ्रेंशिएट करते हैं। इट इज इक्वल टू, हम लोग को पता है कि डी एफ डिवाइड बाई डी टी इज नथिंग बट द स्लोप ऑफ द ग्राफ, स्लोप ऑफ द ग्राफ है ना। इधर से हम लोग अगर स्लोप कैलकुलेट करेगा, इट इज इक्वल टू 2000 y2 माइनस y1 डिवाइड बाई x2 माइनस x1, 2000 माइनस 1000 डिवाइडेड बाई 30 माइनस 0, इट इज इक्वल टू 1000 डिवाइडेड बाई 30, है ना। डी एफ डिवाइड बाई डी टी इज इक्वल टू 1000 डिवाइडेड बाई 30 इज इक्वल टू, ये इक्वेशन से डी एफ डिवाइड बाई डी टी क्या हो जाएगा, इट इज नथिंग बट f0 इंटू डी वी। ओके, ये जो v डिवाइड बाई v है वो क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। d ऑफ 1 डिवाइडेड बाई डी टी इज इक्वल टू 0 प्लस d ऑफ जी टी डिवाइडेड बाई v, d बाई डी टी ऑफ जी टी डिवाइड बाई v इज इक्वल टू हम लोग को मिलते हैं g डिवाइडेड बाई v। Okay, therefore f0 into 0 plus g divided by v is equal to 1000 divided by 30 is equal to 100 divided by 3 is equal to f0 हम लोग को बोला गया है कि इनिशियल फ्रीक्वेंसी 10⁻³ हर्ट्ज था, therefore 10⁻³ into g is equal to 10 divided by velocity of sound, है ना। Therefore velocity of the sound can be calculated from here, v is equal to, अगर इसको मैं इस तरफ लेके जा रहा हूँ, it is equal to 10⁻⁴ divided by 100 into 3, it is equal to 10 square into 3 is equal to क्या हो जाएगा, 300 मीटर पर सेकेंड। वेलोसिटी ऑफ साउंड इज इक्वल टू हम लोग को मिल रहा है 300 मीटर पर सेकेंड। ऑप्शन सी इज द राइट आंसर। क्लास 6 से 12 से लेके नीट, IIT, जेई मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।